अहंकार कहता है कि पहचान बाहर है, ज्ञान बताता है कि पहचान साक्षी में है। फर्क बस इतना सा है, पर जीवन पूरी तरह बदल सकता है। मुक्ति किसी विशेष साधना से अचानक नहीं मिलती। इसकी शुरुआत समझ से होती है। जब पहली बार यह स्पष्ट होने लगता है कि दुख बाहरी दुनिया से नहीं, झूठी पहचान से पैदा हो रहा है, तभी भीतर परिवर्तन शुरू होता है। उसके बाद देखने की प्रक्रिया शुरू होती है। विचार आए तो उन्हें पकड़ने की जगह देखा जाए, भावनाएं उठें तो उनसे जुड़ने की जगह देखा जाए। धीरे धीरे मन को समझ आता है कि जो देखा जा रहा है वो स्वयं नहीं हो सकता। यहीं से अहंकार ढीला पड़ने लगता है। ये लड़ाई नहीं है, ये समझ है। ये त्याग नहीं है, ये पहचान है। ये भागना नहीं है, ये देखना है। जब देखना गहरा होता जाता है, तब अहंकार की पकड़ अपने आप कमजोर हो जाती है, और जहां अहंकार ढीला पड़ता है, वही दुख भी कम होने लगता है। यही स्वतंत्रता की शुरुआत है। जब तक पहचान शरीर और मन से जुड़ी रहती है, तब तक हर घटना व्यक्तिगत लगती है। कोई कुछ कह दे तो चोट लगती है, कोई सम्मान दे दे तो गर्व पैदा होता है। मन हर बात को अपने ऊपर ले लेता है, पर जैसे ही समझ गहरी होने लगती है कि देखने वाली जागरूकता ही वास्तविक है, अनुभव बदलने लगता है। घटनाएं पहले की तरह होती है, लोग पहले की तरह बोलते हैं, परिस्थितियां भी बदलती रहती है, पर भीतर पकड़ कम हो जाती है। ये वैसा ही है जैसे नाटक देखते समय याद रहे कि ये अभिनय है। दृश्य चल रहे होते हैं, भावनाएं दिखती है, पर भीतर कहीं स्पष्ट रहता है कि ये अंतिम सत्य नहीं है। अहंकार से मुक्त होना मतलब दुनिया छोड़ देना नहीं है। इसका अर्थ है दुनिया को सही दृष्टि से देखना। जब दृष्टि साफ होती है, तब अनुभव हल्का हो जाता है। जीवन पहले की तरह चलता है, पर भीतर बोझ कम हो जाता है। अहंकार के रहते हर संबंध अपेक्षा पर टिके होते हैं। मन चाहता है कि सामने वाला वैसे ही व्यवहार करे जैसा मन चाहता है। यदि अपेक्षा पूरी हुई तो खुशी, नहीं हुई तो दुख। इसी कारण प्रेम भी कई बार बोझ बन जाता है। लोग कहते हैं कि प्रेम में दर्द है, पर दर्द प्रेम में नहीं, अपेक्षा में है। जब पहचान साक्षी में टिकने लगती है, तब संबंधों का स्वरूप बदलता है। तब सामने वाले से सुरक्षा या पहचान लेने की जरूरत नहीं रहती। तब संबंध स्वाभाविक होते हैं, मजबूरी नहीं। ऐसे में प्रेम हल्का हो जाता है। उसमें पकड़ नहीं होती, डर नहीं होता,